दिनांक 26 मार्च रविवार को सहज ध्यान योग केंद्र निर्मल धाम द्वारा शाम साढ़े छः बजे से रात आठ बजे तक जिला स्टेडियम अमरावती में म्यूजिक ऑफ जॉय का कार्यक्रम आयोजित किया गया है जिसमें अनेक विदेशी नागरिक भाग ले रहे हैं समाचार संकलन अशोक भाई जोशी

पेक्षा आनंद सोहळा मनाला कारण प्रत्येकाच्या जीवनामध्ये एक आनंद प्रस्थापित करून देणारा हा आनंद सोहळा कुठल्याही वर्गातला असू द्या कुठल्याही जात धर्म पंथातला असू द्या त्या व्यक्तीसाठीचा हा आनंद सोहळा आणि सर्वात महत्त्वाचा हा जे आहे निशुल्क आहे भलेही विनामूल्य असू द्या परंतु आपल्या जीवनाच्या कल्याणाचं भगवंत तत्वज्ञान या अन्न सोहळ्याच्या माध्यमात आपल्याला मिळतात आहे आपल्या भारतीय संस्कृतीच ज्ञान सोबतच भारतीय संगीताचा आपल्या जीवन प्रणालीशी महत्व काय आहे आपल्या आरोग्याशी आपल्या संस्कृतीचं महत्व ध्यानाचं महत्व हे समजावून सांगण्यासाठी परदेशातील म्हणजे ऑस्ट्रेलिया आणि इतर आठ देशातील काही सहज योगी संगीत कलावंत आपल्या अमरावती उद्या शहरामध्ये आगमन होईल आणि परवाला रविवारी साडे सहा वाजता स्टेडियम त्याला विभागीय क्रीडा सुद्धा आपण संबोधिका हा एक आगळावेळा आनंद सोहळा साधारणतः तासाचा कार्यक्रम का। आणि ते संस्कृतीच महत्व कि मैं पिछले तीस सालों से इससे जुड़ा हूँ इस ध्यान से और निश्चित ही जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने हेल्थ की एक परिभाषा बताई है कि इट इज नॉट मेयर एबसेंस ऑफ डिजीज बट इट इज इंटीग्रल सोशल इकोनॉमिकल मेंटल फिजिकल इमोशनल स्पिरिचुअल वेलबींग ऑफ ह्यूमन बींग कि सिर्फ हम शरीर नहीं है हम मन भी है बुद्धि भी है भावना भी है आत्मा भी है और इन सब में जब कोऑर्डिनेशन होता है तो इंसान का अद्भुत ट्रांसफॉर्मेशन होता है और ये पूरी तरह से वैज्ञानिक है आप देख सकते हैं जो अवार्ड मिले हैं रशिया में और नॉर्वन में हमारे भारत देश में दिल्ली के लेके अनेक मेडिकल कॉलेज में तीन डॉक्टर्स को एम और एक डॉक्टर को पी रावटी के रशीद विद्यापीठ में एक प्रोफेसर को पी इस सहयोग पर मिल चुकी है कि ये निश्चित ही एक इंसान के भीतर ट्रांसफॉर्मेशन आता है कोई भी एक जैसे मैं डॉक्टर लेकिन पहले एक इंसान आप पत्रकार हैं पहले एक इंसान कोई भी किसान है पहले वो इंसान तो पहले पढ़े कितना बड़ा तो नेता हो अभिनेता हो कोई भी पहले वो इंसान तो इंसान के अंदर का लिंग तंत्र है, वो अत्यंत सरल भाषा में समझाकर बताया है, और उसको उसमें आने वाले डिवीजन को किस तरह से किया जा सकता है, मेडिटेशन और पांच तत्वों के इसे यूज़ है, जैसे लाइट, पानी, जो कि यूपांचल तत्व है। उनका इस्तेमाल करके हम अपने शरीर की इमोशनल बहुत सारी तकलीफें दूर कर सकते हैं और बहुत सरलता से इसको सीख सकते हैं और ये इस प्रोग्राम का उद्देश्य भी यही है कि इस समय में इसको फैलाया जाए कि बाहर के देश के लोग जब योग कर रहे हैं और जब वो योग योगा बन कर हमारे यहाँ आ रहा है तो हम हम अपने योग की कीमत तभी करते जब बाहर के लोग लो